अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। आज की ताज़ा खबर 24 घंटे के अंदर बारिश हुआ पंजाब खैबर पख्तूनख्वा बिस्तर इलाकों में एक बड़ा सिस्टम आने वाला है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों और शहरों में आज रात दाखिल होने वाला है। सुबह पंजाब के बिस्तर इलाके बारिश की लपेट में होने वाले हैं। पंजाब के वो कौन से शहर जिन इलाकों और शहरों में आज रात 1 बजे के बाद बारिश देखने को मिल सकती है, इसके हवाले से पूरी रिपोर्ट देंगे। तो हमारे चैनल को अभी से सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बात करें इस सिस्टम की तो आज 22 मई है। आज रात 23 मई के दौरान मूसलाधार खैबर पख्तूनख्वा के बिस्तर इलाकों में एक बड़ा सिस्टम दाखिल हो जाएगा और वो सीधा पंजाब में इंटर हो जाएगा। तो बात करें खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर, मर्दान, क्वाड के बिस्तर इलाकों में समेत अच्छी खासी बारिश मूसलाधार आज रात देखने को मिल सकती है। तो रात के टाइम 2 बजे के बाद सुबह पंजाब में ये सिस्टम दाखिल हो जाएगा। सरगोदा, चनेवन, झंग जिला, फैसलाबाद, पेशाब, समंदरी, अटक, टकसेला के बिस्तर इलाकों समेत गुज्जर खान, गुजरांवाला, सियालकोट, लाहौर, मुरीदके के बिस्तर इलाकों समेत कसूर, फिरोजपुर, दीपालपुर, उकाड़ा, पटोकी, नानक साहिब, सहवाल, पाकपतन के बिस्तर इलाकों समेत मूसलाधार पंजाब के बिस्तर इलाके बारिश की लपेट में आज रात देखने को मिल सकते हैं। अगर आप अपने शहर की रिपोर्ट लेना चाहते हैं तो कमेंट करें और फॉलो भी लाइक ज़रूर करें।